नमस्कार बंधुगण सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आसतु जानिबा आज दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर। प्रथम खबर पुणी लघुचाप आसिब बन्या कमिछि लघुचाप प्रकोप। दशहरा भसाइबा पर कमिछि प्रकोप। स्थलभाग छुईबा पर दुर्बल होइछि अवपात हेले आगको पुणी आसुछि लघुचाप जार प्रभाव में सारा ओडिशा जलमग्न हेबार रहिछि संभावना। तेबे आभ्यंतरीण ओडिशा उपरे रहिबो अवपात शनिवार अतिक्रम करिछि उत्तर पश्चिम ओडिशा। या छत्तीसगढ़ आड़कू गति करिछि धीरे धीरे दुर्बल हेबा सह लघुचाप हेबार परिणत होउछि जार प्रभाव में राज्य में रविवार जाए अल्प बहुत वर्षा लगी रहिबो। विशेषकर नवरंगपुर और नुआपड़ार किछि स्थान में होइपारे वर्षा एने कहूछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे गुरुवार ठारू लगी रहिथिबा वर्षा प्रभाव में कलाहांडी नुआपड़ा और बलांगीर जिले में देखा मिली व्यापक क्षयक्षति। मूसलधारार वर्षा जोगु कलाहांडी जिलार सादुला हाथी समेत अंचल समस्त नदी फुली विभिन्न स्थान में भूस्खलन और गछ पड़ी रास्ता अवरोध होइछि। भांगी जाइछि अनेक लोकंक घर। बहु लोकंक घरे पानी पशि जाइथिबारु सेमानक घरे थिबा खाद्य सामग्री और जिनिसपत्र आज भेजी नष्ट हो जाइछि। प्रशासन पक्षरु लोकमानकु उद्धार करी सुरक्षित स्थान रे रखा जाइछि। सेहिपरि लघुचाप प्रभाव रे गजपति रे मध्ये होइछि बादल फटा वर्षा जहाँ जिले में घटाइछि बड़ विपर्यय। 3 दिन धरी लगी रही वर्षा जोगु गजपति जिलार 4टी ब्लॉक रे भूस्खलन सहित पहाड़ू प्रबल पानी सुआ आसी अनेक अंचल में चाषबास गृहपालित पशु को भसाई देछि। एबे वर्षा समस्या कमिथिबा बेले आगको आसुछि आउ 2टी लघुचाप जार प्रभाव में पुणी बढ़िपारे वर्षा। 12 तारिख में एक लघुचाप सृष्टि होगा नहीं अनुमान करिछि पाणीपाग विभाग। यह 16 तारिख में आसीपारे आउ एक लघुचाप जार प्रभाव में सारा ओडिशा रे देखा देबाकू जाउछि वर्षा विपत्ति। अनेक नदी फुलिबा सह आसीपारे भयंकर बन्या जहाँ आनीपारे विपत्ति और संकट। आसुछि पुणी एक लघुचाप राज्य में लघुचाप जनित वर्षा लगी रही बेले बंगोपसागर पुणी लघुचाप सृष्टि होगाकू जाउछि। अक्टोबर 9 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर एक घूर्णिबलय किंबा लघुचाप सृष्टि होगा नहीं आशंका करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग। अन्य पक्षरे पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर सृष्टि होइतिबा गभीर अवपात दुर्बल होई लघुचाप परिणत होइछि। यार प्रभाव में वर्षार परिमाण कम रही रविवार पर्यंत केतेक स्थान में प्रबल वर्षा हेबो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना मिलुछि। नवरंगपुर नुआपड़ारे पवन और प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर सेहीपरि सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज कटक पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति आदि जिलागुड़िक झटका पवन सहित घड़घड़ी और वर्षा हेबार आकलन कराଯାଇଛି। परवर्ती खबर पेट्रोल एठी एते सस्ता शुणिले विश्वास करेनि। अशोधित तेल एठी पानी बोतल ठारू कम। आमे जेतेबेले यात्रा करू प्रायतः पैकेज पानी बोतल किनि थाउ। एही बोतलर मूल्य प्राय 20 टंका जहाँ बहुत कम मूल्य। एबे जदि आमे आपनकु कहिबु जे किछि देश रे अशोधित तेल पानी अपेक्षा सस्ता तेबे आपण विश्वास करने को असमर्थ हो पारती किंतु यह संपूर्ण सत्य। भारत में पेट्रोल एवं डीजेल मूल्य आकाश छुआ एवं 100 टपी जाउथिबा बेले विश्व में एपरी अनेक देश अछि जोंठारे अशोधित तेल पानी अपेक्षा सस्ता। आसंतु आमे आपण मानकु कहिबा जे केउं देश रे पानी अपेक्षा सस्ता रे अशोधित तेल प्रदान करा जाय। भारत में पानी बोतल रे मूल्य साधारणतः प्राय 20 रु 30 टंका होइଥାଏ जेतेबेले प्रीमियम ब्रांड रे पानी 1 लिटर बोतल 70 टंका बिक्री हुए। तेणु पानी मूल्य यार ब्रांड एवं पैकेज उपर मध्य निर्भर करे। कौन प्रकृत में अशोधित तेल पानी अपेक्षा सस्ता आसतु जानिबा। प्रथमे बुझंतु जे अशोधित तेल सीधा सड़क व्यवहार योग्य नुहे। यही तेल विभिन्न पर्यायर विशोधित एवं प्रक्रियाकरण करा जाए। यार मूल्य वृद्धि करे। वर्तमान लिबिया रे सबुठारु सस्ता पेट्रोल 2 टंका 43 पैसा प्रति लिटर बिक्री होछि। परवर्ती खबर एई पूजा लोक घर को बोही नेले 2 चकिया गाड़ी मासक 20 लाख बाइक हेले बिक्री। भारतीय 2 चकिया जान बजार सेप्टेम्बर 2025 रे एक नूतन रेकर्ड स्थापन करिछि। प्रकृत में एही मासरे 2 नियुतरु अधिक बाइक एवं स्कूटर बिक्री होइछि जहाँ गत वर्ष तुलन में 9% वृद्धि पाई। यही अभिवृद्धि 2टी प्रमुख कारण होइछि जीएसटी हार में ह्रास एवं पर्वपर्वाणी ऋतु नवरात्रि एवं उत्सव ऑफर आरंभ होगा सहित क्रय वृद्धि पाइला। एथिरे कंप्यूटर बाइक सेगमेंट रे चाहिदा द्विगुणित हैला। ग्राहक माने एबे पूर्व अपेक्षा कम मूल्य रे सेमानकर इच्छाकृत बाइक किंबा स्कूटर किनि परिबे। यह व्यतीत प्रबल वर्षा जोगु ग्रामांचल रे बिक्री सामान्य ह्रास पाइछि। सामग्रिक भाव में जीएसटी ह्रास उत्सव परिवेश एवं ग्राहक आग्रह वृद्धि सेप्टेम्बर 2025 रु भारतीय 2 चकिया शिल्प पई एक ऐतिहासिक मास कर दैछि। आज पई खबरटी एतिक थिला। जदि वीडियोटी भल लागिला वीडियोटी लाइक देंतु चैनल को
କରିନଥିଲେ ଏବେ ହିଁ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ରଖିଥାନ୍ତୁ। ଏପରିକା ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ପାଇବା ପାଇଁ। ବ୍ୟୁରୋ ରିପୋର୍ଟ ସତ୍ୟମ ଓଡ଼ିଶା।